एक जंगल में एक चतुर बंदर रहता था। एक दिन उसने देखा किसान केले खा रहा है। बंदर बोला, भाई आधे मुझे दे दो, नहीं तो मैं खेत में मंकी डांस कर दूंगा। किसान हंस पड़ा और केले दे दिए। बंदर ने कहा, अब मैं डांस फ्री में नहीं करता, और पेड़ पर चढ़कर खुद के लिए ताली बजाने लगा। सब जानवर हंसते हंसते लोटपोट हो गए।